हाय फ्रेंड्स, आज हमारे पास जो नंबर हैं कफ, जिनको बहुत ज़्यादा खांसी है वो लोग 611, और जिनको सर्दी भी है साथ में वो लोग 4715936662। और अगर आपको थ्रोट पेन भी हो रहा है, गले में दर्द भी हो रहा है, तो आप ये नंबर 19999999 ये तीनों नंबर आप लिख सकते हैं। अगर आपको सिर्फ कफ है तो सिर्फ सिंगल नंबर आप 611 लिखेंगे तो भी चलेगा। तो इस तरह से आप देख लीजिए कॉम्बिनेशन आपको कैसे करना है। इसके बाद अगर किसी को बुखार भी आ रहा है, कफ भी है और सर्दी भी हो रखी है, तो फिर उसके लिए अलग नंबर है 37932299। आप ये सिंगल नंबर लिखकर तीनों में आराम पा सकते हैं। और जिस तरह से मैंने अभी फ़ोन नंबर की तरह चैंट किया है, वैसे आप दिन भर में इसको जितनी बार चैंट करना चाहते हैं उतनी बार आप कर सकते हैं। और ये आपके शरीर पर ब्लू कलर के पेन से आप लिख लीजिए। कहीं भी लिख सकते हैं, पूरे शरीर में, आप जहाँ चाहें वहाँ आप लिख सकते हैं। कपड़ों के अंदर भी लिख सकते हैं। वो ऑरा के द्वारा आपके पूरे शरीर में ऊर्जा देगा नंबर, और साथ ही साथ आपको क्योर करेगा। ओके फ्रेंड्स।